पत्तों की झुरमुट में बैठा पंछी बोला था, उठ जाओ, अब जाग भी जाओ, चादर की उस छोर को छोड़ दे। गढ़ा उठाकर मन मुस्काए, शिव मंदिर की आरती का घड़ियाल बजा था। ना शीशे का होश रहा, ना चुनरी का ध्यान रहा, बस कदम बढ़ाए चलने लगी मैं। फुक पे लाली थी, सबा सुनहरी, नींबू का फल पगडंडी पर टपक गया था। घाघरा सारी मिट्टी चूर चिपक चिपक कर चलने लगा। कंकड़ पत्थर रोडे सारे कदमों में आकर चुभने लगे, मगर कहीं ना रुकी थमी में, कदम बढ़ाए चलती रही मैं। कुएं किनारे पहुंची और देखा तुमको, बरगद के तले तुम गाय धो रहे थे। कुएं किनारे कोई नहीं था, एक खुशनुमा सन्नाटा था। बर्तन पे तुम्हारे हाथों के कड़े थे, खनक रहे थे, मेरे हाथ का घड़ा भी सरक रहा था। नजर मिलाई कोई दिलकश चमक उठी थी, तुम जानते थे कुछ चाहती थी, पर मैंने तो कुछ मांगा ही नहीं। नई सुबह थी, नया था पंछी, आंख में रात की बेताबी थी, कोई कशिश थी दिल पे लिपटी, घड़ा उठाकर चल निकले। अगले रोज जब मैं निकली, तो कोई तो था अनजाना जिसने देख लिया था हम दोनों की खामोशी को, कमरे में मुझको कैद किया था, घड़े में मेरे अक्स था अब तक, तुम्हारी आंख में मेरी तस्वीर बसी थी, चूल्हे के जलते अंगारे मेरे दिल सुलगते थे, आंख में चूल्हे का धुआं अब खामोशी से चुभने लगा था। सब जान चुके थे हमें इश्क हुआ था, पर वो इश्क का मतलब ना समझे। मैं बैठी बेकसी से आंसू रो रही थी, रोशनी कमरे की खिड़की से आ रही थी, वही खिड़की पर तुम खड़े मुझको देख रहे थे। खिड़की की जाली से मैंने पहली बार छुआ था तुमको, तुमने मेरी हथेली पर वो फूल रखा था, हम ऐसे ही मिलने लगे थे। जब हाथ तुम्हारी कौंधर पर चढ़ा था, खिंचने लगा तुम पर उठने लगा, मुट्ठी में मेरी एक डर भर रहा था, और टूट के दिल ने आह भरी, पापा ने तुमको धकेल कर मिट्टी से पोता, और कालिक मेरे मुंह पर पुतने लगी। पर इश्क तो आखिर इश्क था, मिलना हमारा नसीब में था। एक रात पूर्णिमा की जुगनू जब के देखते थे, कपड़ों से भरा एक पोटला बांधे भाग चली थी मैं। तुम स्टेशन पे खड़े थे टिकट हाथ में लेकर, इंतजार कर रहे, मैं पल दो पल ठहरी वहां, देख रही थी मेरा सफर अब पूरा हुआ था, इश्क मेरा अब पूरा हुआ था।